तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख रहे हैं वॉशिंग मशीन है हमारे पास एलजी की, और इसकी स्पिन है जो वो आवाज़ कर रही है, और आवाज़ बहुत गंदी आवाज़ कर रही है। आप यहाँ देख सकते हैं, ऐसी आवाज़ है पड़ोसी भी जाग जाए सुने। तो फ्रेंड्स आज हमारे पास वॉशिंग मशीन है एलजी कंपनी की, और इसमें प्रॉब्लम जो आ रही है वो ये आ रही है कि इसकी जो स्पिन ड्रम है उससे बहुत तेज आवाज़ आ रही है। स्पिन की मोटर है उसके ड्रम के अंदर, मतलब जिसमें कपड़े सूखते हैं, वहां से बहुत तेज आवाज़ आ रही है। तो आपको समझ में नहीं आता ये आवाज़ कहाँ से आती है, किस तरीके से आप इसको सही कर सकते हैं, वो भी मात्र 2 रुपये के खर्चे में। इससे ज़्यादा आपका खर्चा नहीं होगा। प्रैक्टिकल करके दिखाऊंगा, बाकायदा आवाज़ बंद करके भी दिखाऊंगा, और वीडियो भी ज़्यादा बड़ा नहीं है, मात्र 3-4 मिनट का वीडियो है। पूरा देख लें, काफ़ी अच्छी नॉलेज मिल जाएगी और आप भी घर पर इसको सही कर सकते हैं। तो इसके लिए अगर चैनल पर आप पहली बार आए, चैनल को सब्सक्राइब करें, और अगर आप हमें फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो इसको फॉलो करें, और इसी तरह की ट्रिक और टिप्स जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों आइए मैं आपको बताता हूँ किस तरीके से आप इसकी आवाज़ को सही कर सकते हैं। तो दोस्तों आइए शुरू करते हैं वीडियो। तो फ्रेंड्स इस आवाज़ को आप कैसे सही कर सकते हैं, इसके लिए ये वीडियो बनाया है। तो इसमें आपको कुछ नहीं करना है, सिर्फ ये छोटी सी ट्रिक अपनानी है, और जो स्टेप मैं बता रहा हूँ वो फॉलो करने हैं आपको। इसमें 2 तरीके से आप कर सकते हैं इसको, तो आगे सारे तरीके मैं आपको बताऊंगा। तो आपको क्या करना है, ये आवाज़ कर रही है और इसका स्पिन रैम है जो, और वो इसका ब्रेक पे लग रहा है, रुक रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आवाज़ कर रही है, वैसे सही काम कर रही है, लेकिन आवाज़ बहुत गंदी आवाज़ कर रही है, ची ची की। आपने सुनी लिया आगे। तो यहाँ पर आपको एक पेज खोलना है। आपकी वॉशिंग मशीन अलग भी हो सकती है, तो हो सकता है आपको ये पेज भी ना खोलना पड़े। तो इसके लिए मैं ट्रिक आपको बता देता हूँ। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, आपको ये पेज खोलना है। अगर ये पेज आपकी वॉशिंग मशीन कोई दूसरी कंपनी की है तो कई में तो अधिकतर ये खुल जाता है, कई में नहीं खुलता है। जिसमें खुल जाता है तो उसमें आप इस तरीके से कर सकते हैं जिसमें मैं आपको बता रहा हूँ। अब यहाँ से ये खुल गया है तो इसके साइड में इसकी शाफ्ट है नीचे, तो उसमें आपको क्या करना है, उसमें आपको एक छोटी सी ट्रिक अपनानी है। उससे ये आवाज़ बिल्कुल परमानेंट बंद हो जाएगी, दोबारा से आवाज़ ये नहीं आएगी। तो यहाँ पर आप क्या करें, ये देखें, यहाँ पर आपको लेना है बाइक इंजन ऑयल। अब ये इंजन ऑयल कोई भी हो सकता है, मतलब कंपनी अलग अलग हो सकती है, लेकिन बाइक इंजन ऑयल हो, स्कूटी का, या फिर किसी का इंजन ऑयल होना चाहिए, बढ़िया वाला, साफ वाला। तो आपको एक ढक्कन लेना है थोड़ा सा ऐसा, या फिर आप इसको कपड़े में या रुई में भी ले सकते हैं, उससे आपको लगाने में आसानी होगी। तो यहाँ पर मैंने क्या कर रहा हूँ, इसमें इसका ड्रिम को साइड में थोड़ा सा दबाएंगे, साइड में दबा के इस ढक्कन को इसकी जो वूफर है इसके टॉप पे, शाफ्ट पे लगा देंगे। इसको अच्छे से उंगली से लगा देंगे, या फिर कपड़े से या रुई से लगा सकते हैं आप इसको, और इसकी शाफ्ट पे अच्छे से लग जाना चाहिए। फिर इसको थोड़ा ऊपर नीचे कर देना है आपको, वूफर को उंगली से, या फिर हल्का सा इसको करेंगे। तो यहाँ पर एक ट्रिक तो यह है आपकी, अगर आपका ऊपर से ढक्कन नहीं खुलता है तो आप पीछे का पैनल खोल के जो स्पिन की मोटर है, पुली है, वहाँ पर उसकी शाफ्ट पे ऑयल डालकर उसको ऊपर नीचे कर सकते हैं ड्रम को, और फिर जब उस पर ऑयल लग जाएगा तो उसके बाद ये आवाज़ आपकी परमानेंट बंद हो जाएगी, जैसा कि यहाँ पर हुई है। अभी मैंने ऑयल डाल दिया है, और अभी मैं आपको इसको खुला करके चला कर दिखाऊंगा। यहाँ पर आप देखें, मैंने ऑयल डाल दिया है, और वूफर को थोड़ा ऊपर नीचे किया है, और शाफ्ट को भी ऊपर नीचे किया है, ताकि ऑयल उस पर पहुँच जाए। और जब सूख जाता है ऑयल तो इस तरह की आवाज़ आती है। और आप यहाँ देख सकते हैं, अब आवाज़, पहले वाली आवाज़ बिल्कुल साइलेंट हो गई है, बिल्कुल बंद हो गई है। तो इस तरीके से आप भी सिर्फ 1-2 रुपये का ऑयल डाल के, 1 रुपये का भी नहीं लगता, क्योंकि ढक्कन में ज़रा सा ऑयल आता है, तो उस तरीके से आप उसको ऑयल को डाल सकते हैं। ये आवाज़ आपकी बिल्कुल साइलेंट हो जाएगी, इस तरीके से जैसे मैंने यहाँ पर आपको करके दिखाई है। तो इस तरीके से आप कर सकते हैं। वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर ज़रूर करें। तो फ्रेंड्स आपने देखा, मैंने आपको बताया किस तरीके से आप मात्र 2 रुपये का खर्चा करके इसकी आवाज़ को सही कर सकते हैं। इसमें होता क्या है कि इसका जब वूफर जब सूख जाता है तो उसके अंदर रबड़, जब मतलब बुश और शाफ्ट में आपस में सूखा चलता है, पानी होता है, तो उसको चिपक कर जब ये रगड़ के चलता है तो उस तरह की आवाज़ें उत्पन्न होती है, और उस आवाज़ को आप ऑयल के थ्रू उसको बंद कर पाते हैं। तो आपने देखा भी होगा कि जब ग्रीस, मतलब बेरिंग में ग्रीस सूख जाती है तो बहुत तेज आवाज़ आती है, और जब हम उसमें ऑयल या ग्रीस डाल देते हैं तो आवाज़ ख़त्म हो जाती है। तो इसी तरीके से सेम बुश का मतलब सिस्टम है, जब इसका ऑयल सूख जाता है गर्म होकर तो ये आवाज़ पैदा होती है, और आप इसमें ऑयल डालकर इसको सही कर सकते हैं। इसके अलावा कोई भी कैसा भी सवाल हो बेझिझक कमेंट करें, हम उनका रिप्लाई देंगे, और हो सकता है उस पर वीडियो भी बना दें। तो दोस्तों मिलेंगे आपसे नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।